दोस्तों, एक गांव के बीचों बीच एक बहुत ही पुराना पीपल का पेड़ था। उस पीपल के पेड़ पर मिनी नाम की एक चिड़िया रहती थी, जो अपने घोंसले में हमेशा उदास और पंछियों को उड़ते हुए देखती थी। तो उसके मन में भी उत्साह उत्पन्न होता था। वह उड़ने की कोशिश करती थी, लेकिन जमीन पे धड़ाम से गिर जाती थी। सभी पंछी उसका मजाक उड़ाते थे। अरे अरे रे, तुम गिर गई ना, तुम कितनी कमजोर हो, फिर भी उड़ने की कोशिश करती हो, तुम्हें तो पता है कि तुम कभी नहीं उड़ सकती हो। चिड़िया बहुत ही दुखी होती है। वह अपने आप को बहुत ही कमजोर समझती है। वह घोंसले में बैठे बैठे रात बिताती है। अगले दिन चिड़िया उड़ान भरने की कोशिश करती है और कहती है, क्या मैं हमेशा इसी तरह रहूंगी? क्या मैं दूसरे पंछियों की तरह नहीं उड़ पाऊंगी? चिड़िया अपने पंख पसारती है और जमीन में धड़ाम से गिरती है। उसे गिरता हुआ देख सभी पंछी फिर से उसका मजाक उड़ाते हैं, लेकिन वह छोटी सी चिड़िया कभी हार नहीं मानती है। और एक दिन ऐसा समय आता है कि वह चिड़िया धीरे धीरे अपने पंख पसारकर उड़ना सीख लेती है। वह छोटी सी चिड़िया सभी पंछियों को उड़ते हुए देखती थी, लेकिन आज वह सभी पंछी चिड़िया को उड़ते हुए देख रहे हैं। चिड़िया बहुत ही खुश थी।